तो गाइज आज हम लोग ग्रैंड i10 का ग्रिल चेंज कर रहा है। जैसे कि देख सकते हैं अभी हम लोग इसको नया डाल चुका है और पुराना वाला यहाँ पे थोड़ा सा बेंट हो चुका था, इस वजह से हम लोग इसको नया डाल रहा है। तो अभी हम नया वाला ग्रिल को डाल दिया है और इसका सपोर्ट में जितना बम्पर हेडलाइट वगैरह सब इसमें लगा हुआ रहता है और ऑन हो गया आपका। तो गाइज वो रहा बम्पर। तो गाइज ये रहा पुराना वाला ग्रिल जो हम लोग पहले निकाला था और यहाँ पे देख सकते हैं हल्दी का ब्रांडिंग है और ये जगह सिर्फ मेटल का रहता है और ऊपर का हिस्सा प्लास्टिक का है। तो बहुत ही नरम चीज़ है ये। और देख सकते हैं ये ग्रिल का पहले एक तो गार्ड लगता है और पहले गार्ड लगेगा उसका बाद ग्रिल लगेगा। तो दोनों तरफ 4 बोल्ट रहता है, देख सकते हैं ऊपर में 2 नीचे में 2 उस साइड पे सेम टू सेम है। तो पहले गार्ड लगेगा उसके बाद जाके ग्रिल बैठेगा, रेडिएटर खुलना नहीं पड़ता है। और देख सकते हैं ये हॉर्न वगैरह हेडलाइट ये सब निकलना पड़ता है। तो अभी हम लोग दोनों हेडलाइट को भी लगा दिया है और अभी से हम लोग रह गया ये बम्पर फिटिंग करेंगे और उसके बाद तो अभी हम लोग एयर फिल्टर का पाइप को करेंगे फिटिंग। बाद हम लोग का हो जाएगा काम खत्म। और आपको वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए, ऐसे वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे।